एक बार किसी रेलवे ट्रैक पर ट्रेन आ रहा था और रेलवे ट्रैक के पास कुछ गाय थीं और कुछ गाय ट्रैक को क्रॉस कर रही थीं। फिर ट्रेन के लोको पायलट ने ट्रेन को स्लो करवाया। तभी एक गाय अभी ट्रैक को क्रॉस ही कर रही थी। फिर ट्रेन को ही लोको पायलट ने रुकवाकर गायों को ट्रैक क्रॉस करवाया। इनके इतने अच्छे काम के लिए वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।